हेलो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब चैनल नॉलेज इन्फो। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर ले, जिससे कि आपको हमारे आगे आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कासेस ऑफ फ्लडिंग के बारे में, यानी कि बाढ़ के कारण के बारे में बात करेंगे। आज हम आप सभी जानते हैं जो है बाढ़ के कारण जो है बहुत सारे घर जो है डूब जाते हैं और बहुत सारे घर जो है तबाह हो जाते हैं और लोगों की घर गृहस्थी जो है बर्बाद होने लगती है। तो ऐसे कारणों जो है लोगों का रहना और जीना काफ़ी दुश्वार हो जाता है, क्योंकि उनको उनके घरों में पानी भर जाता है काफ़ी अच्छे लेवल तक, जिससे उनको जो है ट्रांसपोर्टेशन में, निकलने बैठने में, आने जाने में और उत्पादन में जो है मतलब जब जो उनका डेली का रोज़मर्रा के काम में काफ़ी दिक्कत हो जाती है, और जिसके कारण जो है बहुत से लोग जो है पॉवर्टी के शिकार भी हो जाते हैं। तो फ्लडिंग एक बहुत ही भयानक कुदरत की मार होती है, यानी कि ये जो होता है वो नेचुरली होता है, आर्टिफिशियली नहीं है। फ्लडिंग की वजह से जो है फ्लडिंग कैसे होता है, ये जो डैम्स का जो पानी होता है, यानी कि रिवर्स का जो पानी होता है, जब वाटर लेवल बढ़ जाता है, वाटर लेवल बढ़ने के बाद सरफेस एरिया से और ढलान से बिल्कुल नीचे की ओर आ जाता है। जो नीचे की ओर जो सिटीज़ होते हैं या विलेजेस होते हैं, वहाँ पे जाकर के पानी भर जाता है, स्टोर हो जाता है, उससे उस रीजन को हम लोग फ्लडिंग बोलते हैं। जो कासेस ऑफ फ्लडिंग होती है, स्टेट ऑफ ग्राउंड होती हैं, ठीक है, ड्रेनेज होते हैं, कैचमेंट साइज होते हैं, अटेम्प्ट्स एट मैनेजमेंट होता है, लैंड यूज़ और वेजिटेशन हो गया, रिलीफ हो गया और जियोलॉजी, ये होते हैं कासेस ऑफ फ्लडिंग। अब फ्लडिंग के बारे में तो हमने आपको बताया। फ्लडिंग ये इस प्रकार से जो है पानी भर जाता है, पानी भरने के कारण बहुत सारी कारें डूब जाती हैं, ट्रांसपोर्टेशन में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। और जो कासेस ऑफ फ्लडिंग होती है दो प्रकार में होती है, यानी कि एक फिजिकल होती है, एक ह्यूमन होती है। फिजिकल क्या होती है, इंटेंस प्रिसिपिटेशन होती है, ठीक है। और ह्यूमन में क्या होता है, चेंजेस इन लैंड यूज़, ठीक है। इसके अलावा जो है अर्बनाइजेशन, क्लाइमेट चेंज, पुअर डैम कंस्ट्रक्शन, पॉवर्टी। ह्यूमन में क्या होता है कि अगर वो जो जो लैंड को, यानी कि ज़मीन को जो यूज़ करे, उसमें बदलाव हो रहा हो, ठीक है, अगर मौसम बदल रहा हो, यानी कि मौसम चेंज हो रहा हो, और जो डैम का कंस्ट्रक्शन किया गया है, यानी पुल का कंस्ट्रक्शन किया गया, वो बहुत पुअर यानी कि बहुत ही घटिया किया गया हो, तो इसकी वजह से जो है फ्लडिंग की प्रॉब्लम आ सकती है। और फ्लडिंग जब प्रॉब्लम आती है तो पॉवर्टी यानी कि गरीबी की भी स्थिति आ जाती है। अगर हम फिजिकल की बात करें तो लैंड स्लाइड्स हो गया, स्टॉर्म सर्जेस हो गया, वोल्केनिक हो गया, यानी कि अगर भवंडर आता है या टॉर्नेडो, जिसे टॉर्नेडो ट्विस्टर बोलते हैं, उसकी वजह से जो है जो पानी का जो जमी हुई बर्फ़ होती है वो पानी में तब्दील हो जाती है, जिसे हम लोग ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं। और वो पानी जो है वाटर लेवल बढ़ने के कारण जो है वो वाटर लेवल भर करके जो है सूखी सरफेस एरिया में आ जाता है। इसकी वजह से जो है फ्लडिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। यानी कि जो स्नो मेल्ट और आइस थॉ इसको बोलते हैं, तो मतलब जो बड़ी जमी हुई बर्फ़ होती है वो पानी में तब्दील होकर के नीचे वाले लेवल में भर जाते हैं, यानी कि वाटर लेवल ग्राउंड लेवल में जाके भर जाता है, इसे फ्लडिंग बोलते हैं। इसी प्रकार से जैसे वाटर सीप्स थ्रू सेचुरेटेड ग्राउंड और ग्राउंड वाटर लेवल्स राइज, यानी कि जो जो गहराई का जो पानी है, ठीक है, वो हैवी रेन के कारण जो है बढ़ जाता है, जिससे जो ग्राउंड वाटर का लेवल का जो फ्लडिंग है, यानी कि जो घरों में जाकर के वो पानी जाके भर जाता है और काफ़ी बाढ़, जब वाटर लेवल हद से ज़्यादा ऊंचा हो जाता है तो ये बाढ़ का रूप ले लेता है। तो कहने का मतलब ये है कि जब इसका जो रेन, हैवी रेन, यानी कि मूसलाधार बारिश जिसे कह सकते हैं, और ग्राउंड लेवल राइज, इसका मेन कारण होता है फ्लडिंग का। थैंक यू फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करेगा, जिससे कि आपको हमारे आगे आने वाले नोटिफिकेशन। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू यूट्यूब चैनल नॉलेज इन्फो। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हमारे आगे आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं फ्लडिंग के बारे में, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं फ्लड ऑफ मिसमैनेजमेंट के बारे में। देखिए, बहुत सारे जो डैम्स होते हैं वो सही तरीके से जो है सही तरीके से बने नहीं होते हैं, और डैम्स के सही तरीके से ना बनने के कारण ये होता है कि जो रिवर में जो पानी जितना इकट्ठा होना चाहिए उससे कई ज़्यादा इकट्ठा होकर के जो है लोगों के गांव और शहरों में जाकर के पहुंच जाता है, और वो फ्लडिंग का रूप ले लेता है। तो इसका ये मिसमैनेजमेंट होता है कहीं ना कहीं डैम्स का, जहाँ पे डैम्स अगर सही तरीके से नहीं बने तो वहाँ पे ये प्रॉब्लम आती है। देखिए, उत्तराखंड हो गया, शिव सागर हो गया, ठीक है, इसके अलावा जो है आपका बन सागर हो गया। तो ये बहुत सारे जो है एरियाज़ हैं जहाँ पे
फ्लडिंग की कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आई है। और फ्लडिंग के आने से सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम होती है वो गरीब लोगों को होती है, यानी पुअर सिटीजन्स को होती है, क्योंकि उन लोगों के पास ऊंची बिल्डिंगें, ऊंची इमारतें नहीं होती है, जिसके कारण जो है उनकी जो झोपड़ी या हट जिसे बोलते हैं वो डूब जाती है पानी के अंदर। उनको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो ऐसा होने पर सिर्फ पुअर्स पर भी नहीं, अमीरों पर भी फ़र्क पड़ता है, क्योंकि उनकी कारें भी डूब जाती हैं। और जो फ्लडिंग के आने से बहुत सारे जो कमज़ोर कार्य होते हैं वो भी जो है तहस नहस हो जाते हैं, जिसकी वजह से पॉवर्टी यानी गरीबी आ जाती है जिन लोगों के पास, कि उनके काफ़ी ना खाने को रहता है, ना पीने को रहता है, कुछ भी उनके पास, और उनको पास भुखमरी तक की नौबत आ जाती है। जो न फ्लडिंग के जो केसेस होते हैं वो केसेस होते हैं ग्लोबल वार्मिंग, इसका रीज़न है ग्लोबल वार्मिंग। और इसके अलावा जो है वाटर का लेवल का बढ़ जाना, जो काफ़ी ख़तरनाक हो सकता है। इसके अलावा जो है बहुत सारे मानसून फ्लड यानी कि हैवी रेन होना, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा जब रेन हो जाता है तो उसमें भी फ्लडिंग की आशंकाएँ बढ़ जाती हैं। यानी कि बहुत जब मूसलाधार बारिश होती है, यानी कि कई दिनों तक बारिश होती रहना और रुकना नहीं, जब ऐसी स्थिति में जो है रोड्स में भी पानी काफ़ी अच्छे लेवल तक बढ़ जाता है और निकलने में भी दिक्कत होती है। फिर अर्बन फ्लड केसेस के बारे में बात करें तो डेवलपमेंट एनरोच फ्लड मीन्स एंड कासेस लॉस ऑफ नेचुरल स्टोरेज, continued development and redevelopment on to higher density land uses, increased areas such as roads, roofs and paving due to increasing development densities means more रन ऑफ। कहने का मतलब यह है कि अर्बनलाइजेशन में कहने का मतलब यह है कि जो फ्लडिंग के लिए पहले से प्लान करके चलना, और नेचुरल स्टोरेज को हम लोग जो है पहले से प्रिपेयर कर रखना, और जितने भी रोड्स है और की डेंसिटी को जो है डेवलप करते रहना। इसके अलावा जो है जितने भी आपके रोड्स है, रूफ है यानी कि छत हैं, उनको जो है इंक्रीज़ करते रहना, क्योंकि जब पानी पड़ता है तो जो ऊंची इमारतें होती है उन पर दिक्कत नहीं आती, जितनी भी नीची इमारतें होती हैं वहाँ पे पानी भर जाता है तो उसमें सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है। फिर इनडायरेक्ट में बात करें तो इम्प्रॉपर एंड इनएडिक्वेट ड्रेनेज सिस्टम, मतलब स्टोरेज का जो पानी होना चाहिए उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन ना होना, यानी कि वो ऐसी जगह पे पहुंच जाता है जहाँ पे उसका कोई यूटिलाइजेशन ना होना। तो ये फ्लडिंग है जो सिंस 2016 से, यानी कि भारत में जो नंबर ऑफ डेथ्स है, मतलब फ्लडिंग की वजह से जो नंबर ऑफ डेथ्स है 2000 फाइनेंशियल ईयर 2016-17 में 1550, 17-18 में 24, 2494, 2494, 18-19 में 2045 और 19-20 में 496 जुलाई 2018 तक। तो कहने का मतलब ये है कि बहुत सारे हाउसेस डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, और 2018-19 में तो बहुत ही ज़्यादा 15.6 लाख हाउसेस जो है इस के कारण जो है डिस्ट्रॉय हो गए, यानी कि विनाश हो गए। 17-18 में 11.9 और 16-17 5.5। तो थैंक यू फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करेगा, जिससे कि आपको हमारे आगे वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती है। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। फ्रेंड्स वेलकम टू यूट्यूब चैनल नॉलेज एंड यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि हमारे आगे आने वाले नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती है। फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं बाढ़ के बारे में, यानी फ्लडिंग के बारे में। बाढ़ के आने से बहुत सारे लोगों के जो है मकान गिर जाते हैं, छत गिर जाती है, इसकी वजह से काफ़ी दिक्कत और परेशानी आने लगती है। और ये सिर्फ भारत में नहीं, विदेशों में भी ऐसा होता है। बाढ़ एक नेचुरल इशू या प्रॉब्लम है जो कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से होता है, यानी कि जब वाटर लेवल बढ़ जाता है उसकी वजह से बाढ़ आने की संभावना बढ़ जाती है। इसमें जितने भी लोग होते हैं, जो लोग वहाँ पे रहते हैं, उनके घर मकान टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं और उनकी गृहस्थी सर्वनाश हो जाती है। इसकी वजह से जो है लोग जो है अपने घर को छोड़ करके दूसरी जगह पे शिफ्ट होने लगते हैं, लेकिन ये कोई सॉल्यूशन नहीं है। ऐसा आने पर जो बड़े बड़े पुल्स होते हैं वो भी टूट के बिखर जाते हैं, और जो गंदा पानी होता है वो घरों के अंदर घुस जाता है और बेकार कर देता है। इसकी वजह से काफ़ी लोगों की जानें भी जाती हैं, और ऐसा होने पर जो है काफ़ी लोगों की डेथ हो जाती है, जिसकी वजह से लोगों में पॉवर्टी फैल जाती है, सच यानी कि गरीबी। बाढ़ का सलूशन सिर्फ इतना है कि अगर आप बाढ़ आए तो आप जितने भी ऊंचे एरिया से वहाँ पे आप चले जाएं, जिससे कि आपको ये दिक्कत आगे ना आ सके। मतलब आप और ऐसे एरिया में रहिए जहाँ पे बाढ़ की खतरा कम से कम हो।
तो थैंक यू फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जिससे कि आपको हमारे आगे आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। प्लीज सब्सक्राइब नॉलेज इन्फो, वर्ल्ड ऑफ नॉलेज इम्प्लीमेंटेशन।